12 वाले बैच के एंट्री नहीं थी अभी नहीं। जय हिंद दोस्तों। देखिए आज 25 जून है और इस समय सेकेंड शिफ्ट में मेरी टाइपिंग है। और आप सभी लोग जानते हैं कि एक ही जगह सेंटर बना है अलीगंज, जो ITI गवर्नमेंट ITI इंस्टीट्यूट है वहीं पे बनी हुई है। और देखिए दोस्तों, लगभग 14,000 बच्चों को बुलाया गया है और जिसमें एक दिन हमको लग रहा है कि 400 से 500 बच्चों को बुलाया जाता है, दोनों बैच मिलाकर। अब देखिए वहाँ पे टाइपिंग की प्रोसेस क्या है दोस्तों। तो 2 घंटे पहले सभी लोग को एंट्री कराई जा रही है और उसके पहले देखिए एंट्री करने से पहले जो भी आपके पास है, बैग है, मोबाइल है, वो जमा करवा ली जा रही है। और फिर से जमा करवाने के बाद आपको एक कोविड-19 वाला फार्म आपको आगे से मिलेगा, जहाँ पे आप लेकर वहाँ पे अपना टेम्परेचर, कुछ नहीं फॉर्मेलिटी बस पूरा हो रही है, वहाँ पे आपको टेम्परेचर और सिग्नेचर करके दे देंगे। वहीं पे मैंने पूछा है कि कितने % बच्चे प्रेजेंट हो रहे हैं, तो उन्होंने बताया है कि 65 से 70% बच्चे प्रेजेंट हो रहे हैं। अब देखिए स्लिप भी चिपकी हुई है, जहाँ पे हम अपना सीरियल नंबर याद करके या एडमिट कार्ड पे नोट कर लें, क्योंकि सीरियल नंबर बार बार पूछी जा रही है, क्योंकि 5 जगह हम लोग को सिग्नेचर करना हो रहा है और एक जगह बायोमेट्रिक हो रही है। और देखिए एडमिट कार्ड पे एक स्टिकर भी चिपकाई जा रही है। अब देखिए लगभग उसमें टोटल ये प्रोसेस में लगभग 1.5 से 2 घंटा लग जा रहा है, क्योंकि सबसे पहले एंट्री करा के सभी लोग को चेयर पे गैलरी में बैठा दिया जा रहा है। उसके बाद फिर से रूम में बुलाई जा रही है, जहाँ पे आधे घंटे इंतज़ार करने के बाद बायोमेट्रिक करवाई जा रही है। और बायोमेट्रिक कराने के बाद फिर से आपको एक रूम में भेजा जा रहा है, जहाँ पे सभी लोग सिग्नेचर कर रहे हैं। और सिग्नेचर करने के बाद वहाँ पे फिर से पूछा जा रहा है कि कौन पूर्तिदेव है, कौन मंगल पांडे है। वहाँ से दोनों को अलग अलग रूम में बैठा कर फिर से सिग्नेचर कराई जा रही है। और वहाँ पे जैसे सभी लोग का सिग्नेचर कंप्लीट हो रहा है, तो वहाँ पे जिसको बाथरूम, टॉयलेट, पानी पीना है, उनको कुछ छूट दी जा रही है। उसके बाद सीधे लैब में एंट्री करा दी जा रही है। अब लैब बहुत ही बेस्ट है दोस्तों। वहाँ पे आपको चेयर मिलेगी रोटेशन वाली, उस पर गद्दी लगी हुई है रेड कलर की। और देखिए कीबोर्ड की तो बात करें तो कीबोर्ड तो बहुत बेस्ट है दोस्तों, क्योंकि लॉन्गिटेक का एसर का कीबोर्ड मिला था मुझे, तो एसर का मिला था दोस्तों। सबसे पहले मेरा सिस्टम नंबर भी 40 था, जो बहुत ही अच्छा था। 42 था दोस्तों, 40 नहीं 42 था। और टाइपिंग भी बहुत ही अच्छी थी। तो आज का देखिए दोस्तों, जो इंग्लिश की जो टॉपिक थी वो GDP थी, और जो हिंदी की टॉपिक थी दोस्तों पेड़ पौधे थे। तो देखिए वहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, अगर आपका टेस्ट है तो आप indiatyping.com पे डेली रिहर्सल करें दोस्तों, प्रैक्टिस ज़रूर करें, क्योंकि वहाँ पे हमको बहुत सारे मटेरियल मिल रहे हैं। लगभग वहाँ से टोटल मैटर मिल जाएंगे दोस्तों, क्योंकि उसमें वहाँ पे 100 पैसेज हैं। और 100 पैसेज अगर आप कर लेते हैं दोस्तों एक्यूरेसी। देखिए अब यहाँ पे मैंने लगभग 50 बच्चों से पूछ चुका हूँ क्या दोस्तों कि इसमें ये बता दीजिए कि आप लोग की एक्यूरेसी कितना % मांगी जाएगी। तो किसी को नहीं पता है दोस्तों, कोई 85 कर रहा है, कोई 90 कर रहा है, लेकिन नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा है कि जो एक्यूरेसी है 95% चाहिए। एक बात किसी को नहीं पता है, केवल स्पीड के पीछे लोग भाग रहे हैं। स्पीड तो बहुत लड़कों का 50 53 जा रहा है, लेकिन एक्यूरेसी उन लोगों से पूछिए तब वो इसके बारे में कुछ नहीं बोल रहे हैं। पहले वाले बैच से भी बहुत लड़कों से मुझे बात हुई है, लेकिन वहाँ पे जवाब यही मिला है कि स्पीड ऐसे गया है, लेकिन एक्यूरेसी उन लोगों को पता नहीं है। क्योंकि अब देखिए दोस्तों, हम बता दे रहे हैं, अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो indiatyping.com पे ऑनलाइन प्रैक्टिस करें। अगर आपको देखना है कि किस पैटर्न पे आ रहा है तो मेरी typing.com पे जाएं और वहाँ पे आपको 5 पैसे मिलेंगे, उसी तरह हूबहू आपको मिलेंगे। अगर हम फॉन्ट की बात करें दोस्तों, तो फॉन्ट को हमको लग रहा है 30-32 फॉन्ट पे टाइपिंग मिल रही है। 30 या 32 फॉन्ट होगी टाइपिंग की, जो बहुत ही बेस्ट है दोस्तों। और बैठने का तरीका भी बहुत बेस्ट है। जो टेबल मिल रही है दोस्तों, वो टेबल सिंगल है, सिंगल सेपरेट, जैसे जो आपको रेडीमेड मिल जाती है, जो बोर्ड आ रहा है उसी का बना हुआ है।
और सिंगल सिस्टम आपको मिलेगा। और वहाँ पे बैठाने का जो तरीका है दोस्तों, एक एक सिस्टम छोड़ के सभी लोगों को बैठाया जा रहा है। और देखिए एक चीज़ और है दोस्तों, वहाँ पर एक फार्म और भरवाई जा रही है जो घोषणा पत्र है, डिक्लेरेशन फार्म है, जिसमें हम लोग यानी कि आप लोग का अगर टाइपिंग टेस्ट है मैं तो देकर आ रहा हूँ, और उसमें ये पूछा जा रहा है दोस्तों कि आप लोग का कीबोर्ड अच्छा है कि नहीं। ये सब है दोस्तों। बाकी यूट्यूब पे क्या चल रहा है क्या नहीं मैं तो नहीं बता सकता हूँ, लेकिन जो भी है दोस्तों हकीकत यही है। अगर 1 महीने बाद आपकी टाइपिंग है यानी कि 28 जुलाई को 26 जुलाई को है, तो आप आज से भी प्रैक्टिस करें दोस्तों। मंगल फांड के बच्चे अधिक हो रहे हैं। टाइपिंग कोई टफ नहीं है दोस्तों, बस लोग कह रहे हैं कि टफ है, जब नहीं आएगी तो टफ होगा ही। जिसको कहा अगर याद हो, अगर वो कहा ना बता पाए तो उसको टफ होगा, ठीक। अगर जिसको ना याद हो उसके लिए तो बहुत टफ है। जो पढ़ा लिखा ना हो उसके लिए तो एक क भी दे देंगे तो कहेगा अरे यार हम नहीं जानते हैं, बहुत टफ है। और जो पढ़ा लिखा है जिसको आता है वो कहता है बहुत आसान था। कोई भी एग्ज़ाम में दोस्तों अगर 100 क्वेश्चन में हम 90 कर ले जाते हैं तो ईजी हो जाती है, वही हम अगर कटाव से बाहर हो जाते हैं तो वही टफ हो जाती है। तो देखिए दोस्तों, आप लोगों को टेंशन लेने की बात नहीं है। पैसेज अब बताइए, जब टाइपिंग है तो उसमें पैसेज जो भी वर्ड आएंगे उसमें लेटर तो कुछ बड़े होंगे ही। इंग्लिश पे जीडीपी है तो जीडीपी में 10-12 लेटर का कोई वर्ड आएगा ही आएगा, लेकिन एवरेज मान के चलिए कि आपको 7-8 वर्ड वाली टाइपिंग हमेशा करना है। मेरी typing.com पे आप जो फॉर्मेट है, पैटर्न है, उसको ज़रूर फॉलो करें, उसी पर आधारित हैं। और indiatyping.com पे आप प्रैक्टिस करते रहें, बहुत ही अच्छी है। मैंने उसी से प्रैक्टिस किया था दोस्तों। 100 पैसेज मैंने प्रैक्टिस उनकी कर ली थी। डेली 4-5 पैसेज को 4-5 बार करता था और बहुत ही अच्छी रही दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद। आप जाएं, आप टाइपिंग टेस्ट बेफिक्र देकर आएँ। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।